ये है वेनम रोबोट, जिसे असल में रिकॉन्फिगरेबल मैग्नेटिक स्लाइम रोबोट कहते हैं। इसे चाइनीज यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग की रिसर्च टीम ने बनाया है। इसे बनाने का पर्पस ये था कि एक ऐसा सॉफ्ट बॉडी हो जिसे मैग्नेट से कंट्रोल किया जा सके और जो ह्यूमन बॉडी में जाकर किसी भी चीज को बिना डैमेज करे बाहर निकाल सके। असल में ये रोबोट नॉन न्यूट्रॉन फ्लूइड से बना है, जिसमें मैग्नेट के पार्टिकल्स को मिलाया जाता है। इसे अगर कई पार्ट्स में काट दिया जाए फिर भी ये वापस जुड़ने की ताकत रखता है। इसका इस्तेमाल किसी सर्किट को ठीक करने और इंसानी शरीर की सर्जरी करने में होगा। और आपको ऐसे ही साइंस में दिलचस्पी है तो एस्ट्रोवर्स स्पेस के साथ बने रहे।